दिखाओ भाई क्या क्या है इसमें, टेस्ट करके बताओ थोड़ा थोड़ा सब में से कि कौन सा आपको अच्छा लग रहा है इसमें से। खिला दो। हाँ ये हुआ ना भाई, दिवाली में ऐसा होना चाहिए, दोस्ती यारी। ये दोनों एक दूसरे को खिलाओ थोड़ा थोड़ा। तीनों मिठाई में से लड्डू में से कौन लड्डू ज़्यादा अच्छा लगा आपको, एक एक करके बताना, पहले आप बताओ। मैंने ये वाला और ये वाला चखा, मेरे को ड्राई फ्रूट वाला। ड्राई फ्रूट वाला आपको? तीनों बेस्ट है अपनी, मतलब तीनों अलग अलग क्वालिटीज़ के लिए। जैसे ये चॉकलेट वाली है तो किसी को चॉकलेट पसंद होगी, डिपेंड किसी को करता है वैसा। सब पे। दिवाली में आप लोग अब यहाँ रहोगे, घर जा रहे हो? घर जा रहे हैं। घर जा रहे हैं आप? मैं तो यही रहूँगी क्योंकि मतलब बीच में मेरी हाफ ईयरली एग्ज़ाम थे तो मैं उसके कारण चली गई थी घर, तो वो छूट गया उसकी पढ़ाई के लिए। अच्छा। और आप? मेरा घर राजस्थान में ही है ना, तो